नाउ हमारे सिलेबस में एक टॉपिक है इंडियन सोसाइटी, अगर हम इसका सिलेबस देखें तो सिलेबस इज इंटरकनेक्टेड एंड रिक्वायर्स मल्टी डायमेंशनल नॉलेज. Since it is given in paper 1, we must have basic idea of Indian history, which you have done, the ancient Indian history part, the Bhakti movement, art and architecture, the Rig Vedic period, the Sangam age, the literature. We will discuss a lot of beautiful ideas from those. Second thing, the modern Indian history and the social reform movements that has happened. Also, the little bit knowledge of Indian geography also helps you in understanding the diversity of India. Third, this Indian society also requires certain observational skills of students. For example, they are able to observe from at least by reading newspaper something when new ideas are coming. Example, like last year bada ek word aaya, gig economy. UPSC ne pucha ki how gig economy impacts women in India, paper number 1 mein. Gig economy students used to study in paper number 3. So these observational skills, that something which is coming up in newspaper, even though it is part of paper, other papers, could it be relevant to paper number 1? Could it be relevant to paper number 1? So that kind of observational skills is required. Number four point. See, whenever you study any topic in a deeper manner, aap usko correlate kar sakte ho. Main example deta hu. Suppose aapko pata lagta hai ki women in India were during the Rig Vedic time were given independence to participate in public sphere. अब ऐसे आता है आपके पास वीमेन इन मॉडर्न इंडिया, तो आप कहोगे कि वीमेन वर फ्री ड्यूरिंग द रिग वैदिक टाइम एज एग्जिबिटेड बाय देयर पार्टिसिपेशन इन पब्लिक स्फीयर एंड पब्लिक इंटेलेक्चुअल डिबेट. तो आपके पास एक आर्सेनल में आपके एक वेपन हो गया विच यू कैन यूज दैट ऑब्जर्वेशन विच यू हैव लर्नड in Indian society, in essays. So what is the point which what I'm trying to tell you is, deeper study, correlational study, always we are going to do in our class, right? Let us discuss the idea of Indian society. We are just gonna discuss by understanding the idea of Indian society, the syllabus required for Indian UPSC. What is society? See, whenever a group of people, not an individual, but group, they started living in a particular territory, they, after a prolonged period of time, they started sharing certain cultural practices. And those cultural practices over time became
defining features and is ingrained into the psychology of people. And this becomes a continuous process over time, becomes unique aspect of these societies. I hope you are understanding this. So group of people ikattha hue ek territory mein ek jagah pe rehna shuru kar diya aur unhone cultural practices jaise their food, their response to geography, their clothing, their economics or agriculture or business activity, over time they started becoming interact with other people of those territory. Over the time these people start realizing ki ye hamare hi log hain, unki psychology mein continuously, aur is tarike se societies ka nirman hota hai. This is how societies are created, right? So every society must be having certain features. Every society must be having certain features, and these features are impacted by, in features, jo society ke features hain, they are impacted by people coming from global area, or that is also called globalization. What are these factors? Like women or population of the area or urban area. So all these variables are part of your syllabus. The first topic of your syllabus is Indian society. Word kya hai aapke aage? Indian. So hame India ki society ke bare mein janna hai aur uske features samajhne hain. The role of globalization samajhna hai, uska impact samajhna hai, women ke upar, population ke upar, urban ke upar, aur India mein urbanization kaise ho rahi hai, population kaise move kar rahi hai, women movement kaise move kar rahi hai, aur kya society mein regionalism kaise aur region wise identities kaise create ho rahi hai, community yani communalism kaise badh raha hai, aur secularism kaise prevail kar raha hai. This is your syllabus. Can you everyone open their syllabus? Everyone open their syllabus. Har koi apna syllabus open karega kya? Syllabus copy hogi? Are you able to see this? First is salient features of Indian society. Har ek society over the time kya ban jati hai? डाइवर्स हो जाती है, यूनिक बन जाती है ना. अरे यस और नो, हर एक सोसाइटी यूनिक बन जाती है. सो वी विल अंडरस्टैंड द सेलियंट फीचर्स. देन उसमें वीमेन का क्या रोल है, पॉपुलेशन का क्या रोल है, पॉवर्टी के इश्यूज क्या है, अर्बनाइजेशन के इश्यूज क्या है, ग्लोबलाइजेशन कैसे इंपैक्ट कर रही है, सोशल एम्पावरमेंट, कम्युनलिज्म, रीजनलिज्म एंड सेकुलरिज्म होते क्या है. अरे समझ रहे हो भाई? यस सर. सेलियंट फीचर्स ऑफ, देखो सिलेबस आपके माइंड में होना चाहिए ताकि हम जब फॉलो करेंगे आज, सेलियंट फीचर्स ऑफ इंडियन सोसाइटी, आज का टॉपिक हमारा ये होगा. एंड वी विल बी कंटिन्यूइंग, फर्स्ट वी विल फोकस ऑन दिस एस्पेक्ट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. व्हाट इज सेलियंट फीचर्स एंड डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया. देन वीमेन का रोल क्या है इंडिया में, पॉपुलेशन जो जनसंख्या बढ़ रही है उसके रिलेटेड इश्यूज क्या है, पॉवर्टी और डेवलपमेंटल इश्यूज क्या है, अर्बनाइजेशन और की प्रॉब्लम क्या है, इफेक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन क्या है, सोशल एम्पावरमेंट, कॉम्युनलिज्म, रीजनलिज्म और सेकुलरिज्म क्या है. कैन यू टेक हाफ अ मिनट एंड रीड द सिलेबस बाय सीइंग द स्क्रीन. आपको दिख रहा है स्क्रीन, दिख रही है अच्छे से, क्लियर? यस सर. डन, कैन वी स्टार्ट द टॉपिक नाउ? यस सर. ओके, सो टुडेज टॉपिक इज सेलियंट फीचर्स ऑफ इंडियन सोसाइटी.
salient features of Indian society or features which make India unique or Indian society unique. देखो सबसे पहला जो डिफाइनिंग फीचर आता है इंडियन सोसाइटी का वो आता है डाइवर्सिटी. डाइवर्सिटी को व्हेन आई डिफाइन इन हिंदी इट इज कॉल्ड विविधता. डाइवर्सिटी कैन बी कैटेगराइज्ड इनटू मैनी एस्पेक्ट. हाउएवर द वर्ड डाइवर्सिटी इज यूज्ड only for those identity which of which people are conscious, of which people attach value, attach value or consciousness. What does it mean? Ab diverse to aap sab log hain on the basis of your clothes. Diverse ho gaye na clothes on the basis of your gender created by nature, on the basis of your food pattern, on the basis of sleeping pattern. But this diversity has no meaning unless until group of people start attaching that we are nocturnal in nature. Raat ko jaagne wale hain hum. It becomes a defining feature of group of people. No, it is not. People don't attach relevance to it. Food habits, like we are vegan, vegetarian people. But again, people don't attach so much importance to their food habits as a group. As a group. But there are certain macro identities within India which are making Indian society very diverse. What are these? Agar main baat karu religion ki, kiski baat karu? Religious diversity. Kaun si diversity? Religion. देखो जी रिलीजन देर आर वेरियस फॉर्म्स ऑफ रिलीजन विच आर फाउंड इन इंडिया. वन आर मोनोलिथिक फॉर्म विच बिलीव्स इन वन गॉड एंड देर आर पोली और बिलीव्स इन मैनी गॉड. और मोनोथिज्म और पॉलिथिज्म. Example, Islam, one God. Christianity, Hinduism, many God. Within the same religion, religion can be ascribed to a definite form of God in India, but also there are various sects. Kabirpanthi. आई होप आपने सुना होगा वैष्णवाइट मूवमेंट और इसके गॉड वैष्णविज्म के आपने सुना होगा इस्कॉन. यस सर. तो गॉड वैष्णवाइट है वो गॉड वैष्णविज्म है. गॉड वैष्णविज्म अगेन अ फॉर्म ऑफ वैष्णविज्म. देन आपने सुना होगा वेरियस सेक्ट्स ऑन द बेस ऑफ डेराज इन पंजाब हरियाणा बाबा राम रहीम वो क्या बोलता था मैं डॉक्टर एम एस डॉक्टर संत सेंट डॉक्टर एम एस बाबा राम रहीम. देखो कितने नाम थे उसके अपने नाम के साथ ये सब लगा के घूमता था. सो विद इन रिलीजन देर आर इंडिया इज अ लैंड ऑफ मल्टीपल रिलीजन एंड दोज रिलीजन हैव वेरियस प्रैक्टिसेस. रिलीजन उनकी प्रैक्टिसेस और वेरियस सेक्ट्स विद इन रिलीजन. मुस्लिम के अंदर सेक्ट्स हैं पीर मुरीद. हिंदुइज्म के अंदर ये डेराज हैं एंड इवन अलाइक विच आर डिफरेंट फ्रॉम दीज हिंदुइज्म एनी एस्टैब्लिश्ड फॉर्म ऑफ रिलीजन दे हैव देयर ओन फॉर्म ऑफ सेक्ट्स. डिफरेंट फॉर्म ऑफ वर्शिप फॉर द सेम गॉड. डिफरेंट फॉर्म ऑफ वर्शिप फॉर द सेम गॉड. लॉर्ड शिवा people follow Shivratri. People go to temple daily or on Mondays. They do fasting. Various form of celebrating Lord Shiva. ठीक है जी ये वो शिवा है ब्रह्मास्त्र वाला शिवा नहीं है आलिया भट्ट वाला.
ठीक है जी, वो नहीं है ये. देन सेकेंड, सो वट वी कैन से, इंडिया इज अ माइक्रोकॉस्म ऑफ रिलीजन. उस रिलीजन के अंदर भी बहुत सारी डाइवर्सिटी है. यस. सेकेंड डाइवर्सिटी, लिंग्विस्टिक, यानी ऑन द बेसिस ऑफ लैंग्वेज. इंडिया इज हैविंग 1600, मोर देन 1600 लैंग्वेज एंड वेरियस डायलैक्ट्स, विच कैन नॉट बी वेरियस डायलैक्ट विच कैन नॉट बी क्या नहीं हो सकते हैं वेरियस डायलैक्ट विच कैन नॉट बी यू नो कोडिफाइड. हिंदी की बात करते हैं, इंडिया में देखो हिंदी 40% पॉपुलेशन बोलती है, लेकिन ये हिंदी नॉर्थ इंडिया में ही, गो टू ईस्ट इंडिया बिहार में हिंदी कुछ और अलग तरीके से बोली जाएगी, कम टू हरियाणा अलग तरीके से, गो टू पंजाब, गो टू हिमाचल, गो टू जम्मू कश्मीर, हिंदी अलग तरीके से बोली जाएगी. सेम हिंदी, बोलने का ढंग अलग, लिखने का ढंग, शब्द. इट हैज इंकल्केटेड लॉट ऑफ अदर, पर्शिया से वर्ड आ रहे हैं. मुनासिब. देन देर आर सर्टेन ट्राइबल लैंग्वेजेस, ट्राइबल ऑफ मेनलैंड इंडिया, ट्राइबल ऑफ नॉर्थ ईस्ट इंडिया. हर एक दीमा हसाओ डिस्ट्रिक्ट और असम में बहुत सारी लैंग्वेजेस, मणिपुर में लैंग्वेजेस, अरुणाचल, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, इन सब की अलग अलग लैंग्वेजेस. तो लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी बहुत है. द वे इट इज स्पोकन, ऑल्सो रिटन. आजकल तो इन लैंग्वेजेस के बीच में आदान प्रदान हो रहा है, हिंदी और इंग्लिश के वर्ड मिक्स करके बोले जा रहे हैं. हाउ डू यू डू? ठीक है जी. अरे समझ रहे हो? यस सर. गायब तो नहीं हो गए? देन देर इज एथनिक डाइवर्सिटी. द वर्ड एथनिक मीन्स इट इज कनेक्टेड विद एनी पर्टिकुलर रेस. रेस मतलब कि जो पैदा होने पे जो जेनेटिकली आपको ऑर्डेन होती है. हाउ एवर द मीनिंग एथनिक हैज बीन डिफाइंड दैट व्हेन अ ग्रुप ऑफ पीपल स्टार्ट रिकॉग्नाइजिंग ईच अदर ऑन द बेसिस ऑफ कल्चर, लैंग्वेज, बर्थ रीजन, तो वो उनके क्या कहलाते हैं, एथनिसिटी. एथनिसिटी इज नॉट जस्ट रेस. रेस इज गिवन बाय बर्थ. सपोज करते हैं इंडिया में बाय रेस रेशियल डाइवर्सिटी जो है, तो यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट में मंगोलॉइड कौन लोग हैं? मंगोलॉइड. और यहाँ पे हैं थोड़े बहुत ब्रेसिफिलिस. देन नॉर्थ इंडिया बोलते हैं आर्यन, आर्यन रेस. साउथ इंडिया में द्रविडियन रेस. दी अंडमान निकोबार में, अंडमान में जरावाज एक ट्राइब है, दे आर कॉल्ड निग्रीटो रेस. Then certain tribes are also proto-australoids. Or Aryan also called European Aryan race. आप देखते हैं ना इंडिया भांति भांति के, किस तरह के आपको लोग मिलते हैं, कलरफुल, फेयर कलर, डार्क कलर, और डिफरेंट उनके नैन नक्श होते हैं, देयर फेशियल फीचर्स आर डिफरेंट. सो दैट इज रेशियल डाइवर्सिटी. कौन सी डाइवर्सिटी इंडिया में? रेशियल. बट इंडिया इज अ लैंड ऑफ विच डाइवर्सिटी? एथनिक डाइवर्सिटी. मैंने एक्सप्लेन किया इंडिया में क्या है हमारा यूनिक और डिफाइनिंग फीचर, डाइवर्सिटी. एंड डाइवर्सिटी ऑन द बेसिस ऑफ लैंग्वेज, रिलीजन, रेस. यस और नो? यस सर. यस सर. चलो यहां इतना समझते हैं. अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं. मुझे बताओ, इफ डाइवर्सिटी इज देयर, डाइवर्सिटी कब आती है? प्रीति सरोत, यस टेल मी, व्हेन डाइवर्सिटी बिकेम्स एन आइडिया ऑफ डाइवर्सिटी, द वर्ड विच वी हैव यूज्ड हियर, व्हाट इज द मेन आइडिया? प्रीति सरोत. When people from different language, caste, religion, race exist in You can be diverse. Everyone has different hairstyle. आपका hairstyle अलग है, मेरा hairstyle अलग है. But why language is used as a form of diversity?
भाई शोर आ रहा है शायद आपके पीछे से. ओके माय लैंग्वेज इज यूज्ड एज अ फॉर्म ऑफ डाइवर्सिटी. एनीवन? ओके प्रीति नो इशू. सौरभ बताओ व्हाई लैंग्वेज इज यूज्ड एज अ फॉर्म ऑफ डाइवर्सिटी. कैमरा ऑन करो भाई सौरभ. हीरो सर एक्चुअली मैं घर पे हूं अभी इसलिए सर आई कैन आंसर. हम भी घर पे ही हैं भाई. हम कौन सा पड़ोसी के घर जाके बैठे हैं, अपने घर बैठे हैं भाई. ओके नो इशू. अरे मजाक कर रहा हूँ, जल्दी बता, चल स्टार्ट हो जा. सर पीपल यूज्ड टू लिव इन आइसोलेशन, दे डेवलप डिफरेंट कल्चर. मैं ये पूछ ही नहीं रहा. आई एम आस्किंग कि मुझे ये बताओ कि व्हाई लैंग्वेज इज टेकन एज अ फॉर्म ऑफ डाइवर्सिटी इन इंडिया. व्हाई नॉट आवर हेयर स्टाइल, व्हाई नॉट वे वी टॉक, व्हाई नॉट वे वी लुक, व्हाई नॉट वे वी ड्रेस अप, व्हाई नॉट वे वी ईट. सो बिकॉज़ इमोशंस कनेक्ट लैंग्वेज से. इमोशन नहीं, आइडेंटिटी. आइडेंटिटी पीपल गिव प्रोमिनेंस. कि आप बोलोगे ना अरे बंगाली आ गए, यानी दे आर विच पीपल, बंगाली स्पीकिंग पीपल. I hope so you are understanding. Regional diversity. Bengali is a linguistic diversity as well. Regional diversity bhi hai. Saurabh. Okay, sir. Dono hogi na? Haanji. So, diversity kab aata hai? Jab log us identity ko attach karne lag jate hai apne man ke saath. Theek hai? Uniqueness aa jati hai. Theek hai. So, India is a land of diversity. Is diversity a challenge to India? हाँ जी बताओ, समझ नहीं आ रहा कुछ भी. हाँ जी इसके अलावा anything else? Anyone else? Yes. Anyone else? Yes. हाँ बताओ श्रेया. Everyone needs acceptance. मतलब सबको अपनी language, religions को acceptance required है तो. So what is the problem with it? If we give acceptance to all, what is wrong with it? Why we are not giving or why we are giving? मेरा सवाल है. क्या इंडिया में डाइवर्सिटी एक प्रॉब्लम क्रिएट करती है? और इफ इट क्रिएट्स तो व्हेन इट क्रिएट्स, इफ इट क्रिएट्स तो व्हेन इट क्रिएट्स. सवाल ये प्रॉब्लम ऑफ डिवीजन. ओके वेरी गुड. कैसे? सर जैसे हम कोई एक लैंग्वेज पर्टिकुलर लैंग्वेज कोई कंट्री की पर्टिकुलर लैंग्वेज नहीं बना सकते, वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा. साउथ वाले जैसे इशू क्रिएट. जब भी डाइवर्सिटी नॉट मैनेज्ड वेल, व्हेन एवर सोसाइटी स्टार्ट क्रिएटिंग द आइडिया ऑफ यूनिफॉर्मिटी अमिड दिस डाइवर्सिटी. क्या वर्ड यूज कर रहा हूं मैं? यूनिफॉर्मिटी. कि सब लोगों को हम एक नजर से देखना शुरू कर दे, भाई ये मेरी तरह क्यों नहीं बोलता, मेरी तरह कपड़े क्यों नहीं पहनता, मेरे धर्म को क्यों नहीं फॉलो करता, या मेरा धर्म बेस्ट है. Whenever this diversity is not respected, as you have rightly pointed out, so this create conflict. ये क्या क्रिएट करती है वर्ल्ड में? क्या क्रिएट करती है सर? कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करती है. क्या क्रिएट करती है? कॉन्फ्लिक्ट. सो whenever this diversity is not managed well, it creates conflict. So diversity की management बहुत important है. But then accept few circumstances. How India is able to manage this diversity? We will keep this question open. We will understand क्या diversity हमारे लिए problem है, strength है. We will keep this option the question open. It's a food for thought. ठीक है जी. तो defining feature India की क्या है? Diversity. Diversity based on religion. The diversity based on language, the diversity based on ethnicity. ठीक है सौरभ? सौरभ सोशियोलॉजी स्टूडेंट है, बता देना भाई. राइट. एक बार क्वेश्चन थोड़ा से वापस रिपीट कर दीजिए. मैं ये कह रहा हूँ क्या इंडिया में डाइवर्सिटी प्रॉब्लम है? तो किसी ने कहा कि सर डाइवर्सिटी प्रॉब्लम नहीं है, उसकी मैनेजमेंट प्रॉब्लम है. अगर लोगों के डिफरेंसेस को आप समझोगे नहीं, एक आइडिया दोगे कि आपको पहना कपड़े पहनो एक तरीके के, फूड खाओ एक तरीके का, रिलीजन की प्रैक्टिस फॉलो करो एक तरीके से जिस प्रकार हमारा धर्म फॉलो करता है. तो व्हेन एवर प्लूरलिज्म इज नॉट रिस्पेक्टेड विद इन द रिलीजन और विद इन द डाइवर्सिटी, तो वो धर्म क्या हो जाता है? व्हाट दैट रिलीजन बिकम्स, वो रिलीजन क्या हो जाता है?
क्या हो जाता है वो रिलीजन, और वो देश वो नाउ रिकॉल करो प्रीवियस क्लास को, व्हाई यूएसएसआर डिसइंटीग्रेटेड, रिकॉल करो, बिकॉज इट डिडंट एक्सेप्ट द आइडिया ऑफ डाइवर्सिटी. दे स्टार्टेड इम्पोजिंग सर्टेन यूनिफॉर्म. अच्छा चलो और एग्जाम्पल देता हूं, व्हाई पाकिस्तान वॉज डिवाइडेड अमंग द वेस्ट पाकिस्तान एंड ईस्ट पाकिस्तान नोन एज बांग्लादेश. व्हाई श्रीलंका, व्हाई श्रीलंका, व्हाई श्रीलंका वॉज नाउ फेसिंग क्राइसिस between Sinhalese majority population and Tamil minority population. इन दोनों के बीच में लड़ाई क्यों है? You remember LTTE, Liberation of Tamil Tiger Elam, a terrorist group formed in Sri Lanka to fight against the majority oppression. So I hope you are, these examples are enough for you to understand why management of diversity is important. Yes, yes, when diversity is not managed well, so a country disintegrates. So reorganization of state of India after independence. Very good. So we are able to manage the diversity within the states. We have given their autonomy to various states, various regions, various areas are given constitutional autonomy. There is differential application of Indian constitution in various areas. So no one constitution for entire India. The broader framework of constitution is there, but the micro framework is different according to the socio-economic needs of particular regions. So that is how India have accommodated. Very good. That is why we are able to manage our diversity. Still we are able, we are together. अरे समझ रहे हो भाई? I hope everyone is able to understand this. Yes, sir. Yes, sir. Yes or no? कोई और doubt तो नहीं लग रहा? हाँ जी, आगे बढ़ते हैं. Now, please, next point. तो first point क्या है? India is a land of diversity. अभी पढ़ेंगे, अभी तो basic कर रहे हैं अपन. Second point. India is a continuous society. What do you mean by it? Meaning, see, as we have learned in history, that there is Indus Valley civilization, the first civilization of India. Then there is Rig Vedic period. Then there is age of Mahajanpadas. Then there is age of Mauryas and smaller post-Mauryan. Then there is age of Guptas. Before Mauryas, there is Indo-Greeks. Or during this period, Mahajanpad ke time pe bhi, Indo-Greeks aaye, Scythian aaye, Kushanas aaye. Are yaad hai? Turks aaye, Turks. Yes, Turkmenistan wale. Guptas aaye, uske baad hamari age aayi. मेडिवल इंडिया की, जिसमें आपने देखा कि किस प्रकार सल्तनत पीरियड आया, किस प्रकार द पीरियड ऑफ वेरियस अदर किंगडम एंड देन मुगल एम्पायर आया अंडर बाबर, अकबर, हुमायूं, जहांगीर. देन यू हैव सीन इन साउथ इंडिया में नायका पीरियड था, विजयनगर एम्पायर, तुलुवा, ठीक है जी, सुलुवा डेंसिटी, ये सब है ना डायनेस्टी. देन हमारे यहाँ पे ड्यूरिंग ब्रिटिश कॉलोनियल पीरियड आया, दे ऑल्सो इम्पोज सर्टेन वे ऑफ लाइफ. अगर मैं ज्यूम करूं, देर आर पीपल हु आर लिविंग इन इंडस वैली सिविलाइजेशन. सो अगर हम देखें, हमारे यहाँ पे इतने लोग आए हैं एज अ रूलर, रूलर डाइवर्स,
डोंट यू थिंक एवरी एरा ऑफ इंडिया और टूडेज इंडिया जो आज का भारत है वुड बी वेरी डिफरेंट फ्रॉम इंडस वैली सिविलाइजेशन. यस और नो? लॉजिकली तो यही लगता है ना कि इंडस वैली सिविलाइजेशन वो बची नहीं है जो उस समय की इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, आज बची नहीं है. सो भूमिका वेरी वैलिड पॉइंट, मैंने आप चेक किया आपका वैलिड पॉइंट है. सो व्हाट वी कैन से इज इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो बातें थी जो आज से 4000 साल पहले की 4000 ईयर्स अगो फ्रॉम टुडे, क्या कुछ बातें आज भी चल रही हैं क्या इंडस वैली की, ऋग वैदिक की, गुप्ता पीरियड की, क्या कुछ बातें कंटिन्यू हो रही है क्या? कैन एनीबडी से टेल मी दिस यस और नो? आप सभी ने इंडस वैली पढ़ी है. Yes, sir. तो कैन यू से दैट सर्टेन फीचर्स ऑफ इंडियन सोसाइटी आर स्टिल कंटिन्यूइंग फ्रॉम पास्ट 4000 ईयर्स अगो? अगर मैं एग्जांपल लूं इंडिया के पास कंटेम्प्रेरी मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, आज कोई नामो निशान नहीं बचा है मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन का, कोई नामो निशान नहीं है. सेकेंड, अगर मैं बात करूं इजिप्शियन सिविलाइजेशन, आज इजिप्ट के जो सक्सेसर हैं दे हैव नो कोरिलेशन. क्या इंडिया में ऐसा कहना ठीक होगा क्या? कैन वी से दिस? नो सर. आई गॉट योर भूमिका, योर पॉइंट. कैन वी से दिस? यस श्रेया बताओ ऐसा क्यों नहीं है? सर बिकॉज बहुत सी चीजें अभी भी प्रेजेंट हैं, जैसे कॉइन सिस्टम था. इंडस वैली का कॉइन सिस्टम कैसे प्रेजेंट हो गया भाई? इंडस वैली में सर जैसे तेज बाघ था, अभी भी हम उसको फॉलो करते हैं. होली हुआ था बाघ, उसको सर ग्रेट बाघ सिस्टम था. वेरी गुड. तो आज भी हम क्या करते हैं? ग्रेट बाघ, होली बाघ होते हैं आज भी. वेरी गुड. होली बाथ सिस्टम, सर्टेन प्रैक्टिसेस. एग्जांपल दोगे आप? छत पूजा और एकादशी पूजा, कुंभ स्नान. वेरी गुड भाई, बहुत बढ़िया पॉइंट भाई, मजा आ गया. ओके सेकंड पॉइंट. यस सौरभ, सोशियोलॉजी. अरे मेरे सोशियोलॉजी आओ जल्दी से बताओ. सर रिलीजन कुड बी अ वन फैक्टर. रिलीजन कौन सा? वहां पे रिलीजन रिलीजियस थे वो, तो सेकुलर थे. दे वर नॉट हैविंग एनी डिफाइंड फॉर्म ऑफ रिलीजन इंडस वैली. सर नेचर वर्शिप होती थी और सब, वो भी सनातन. ओके नेचर वर्शिप, ठीक है नेचर वर्शिप. ओके आज भी हमारे यहाँ पे, वेरी गुड भाई इंद्र विजा, आज भी पूजा होती है, सूर्य नमस्कार करते हैं आज भी हम. आज भी हम पवन देव यानी विंड, आज भी हम ट्रीज पीपल देवता मानते हैं. ओके वेरी गुड भाई, ठीक है जी. थर्ड, नेचर वर्शिप इज ऑल्सो कॉल्ड एनिमिज्म. हाँ जी थर्ड सर, रिस्पेक्ट फॉर विमेन. सर रिस्पेक्ट फॉर विमेन करते हैं आज इंडिया में? यस सर. प्रिंसिपल कैसे करते हो? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ. ओ मेरा मतलब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ करते हो क्या तुम? सौरभ, यस सर आई डू रिस्पेक्ट. क्या रिस्पेक्ट कर रहे हो, बेटी बचा रहे हो या क्या कर रहे हो तुम? सर आई डू रिस्पेक्ट विमेन सर, बट दैट इज नॉट अ डिफाइनिंग फीचर बिकॉज विमेन रिस्पेक्ट इज वेरी सब्जेक्टिव पॉइंट. आई डोंट थिंक दैट विल बी अप्लाइड हियर. नो टाउन प्लानिंग के अलावा, अरे भाई उनका हाउसिंग सिस्टम देखो. व्हाट वाज द हाउसिंग सिस्टम? अगर आप आज विलेज में जाते हो ना तो सेम हाउसेस पैटर्न में मिलते हैं. क्या था उनका हाउसिंग सिस्टम भाई? यहाँ दो कमरे ज्वाइनिंग, बीच में पिलर, ठीक है जी, सामने मिट्टी के लिए जगह छोड़ी हुई. मतलब घर में दो कमरे और सामने ये जो दलान है ये खाली, यहाँ पे दरवाजा, कोई एंट्री लेगा इधर खाली और इधर कमरे, ऐसे ही तो था उनका सिस्टम. अरे हाउसिंग सिस्टम इन सर्टेन विलेजेस और विलेजेस इन इंडिया यू विल फाइंड, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन में ग्रिड पैटर्न तो नहीं बोलूंगा बट जो हाउसिंग कंस्ट्रक्शन सिस्टम है कि कमरे और सामने चीजें खाली, दलान, बरामदा, जिसको हम क्या कहते हैं बरामदा, वेरांडा,
सेम मैनर में हाउसिंग सिस्टम है। हाँ जी, इसके अलावा सर क्राफ्ट एंड एग्रीकल्चर सर यूज ऑफ ब्रिक्स। ओके चलो ठीक है, इंडस वैली हो गया। अब मुझे ये बताओ, कैन वी से समथिंग अबाउट ऋग्वैदिक पीरियड? ऋग्वैदिक पीरियड से मैरिज, मैरिज कौन सी मैरिज याद आ गई राघव? शादी करनी है क्या तुम्हें? नहीं, इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज। तुम्हें शादी नहीं करनी? कल तो कह रहे थे मेरे को शादी करनी है सर, जल्दी से नौकरी मिल जाए फिर छोकरी ढूंढूंगा। हाँ राघव सर, अरे बोल तो दो, ठीक है चल। अच्छा नहीं बताता मैं किसी को। नाउ द पॉइंट इज ऋग्वैदिक पीरियड पे आ जाओ। अब आ जाओ ऋग्वैदिक पीरियड से क्या चीजें हमारे यहाँ आज भी कंटिन्यू हो रही है। व्हाट इज आर द थिंग्स व्हिच वी आर कंटिन्यूइंग फ्रॉम द ऋग्वैदिक पीरियड? सौरभ बताएगा। आइडियल वर्शिप, आइडियल वर्शिप सर। इंस्टीट्यूशनलाइजेशन ऑफ रिलीजन, वेरी गुड। यह है ना मेरा सोशियोलॉजी। ओके चलो चलो, मैं पहले बच्चों के पॉइंट ले लेता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट जो ऋग्वैदिक पीरियड ने जो वर्णा सिस्टम दिया, कौन सा सिस्टम दिया? वर्णा। हाउएवर एट दैट टाइम नियर इन ऋग्वैदिक पीरियड में वर्णा सिस्टम वॉज, देर आर फोर जातीज। दैट इज अगर आप देखो, पहली जाति जो है सबसे टॉप पे कौन है? ब्राह्मण, विच डू द वर्क ऑफ माइंड। देन देर आर क्षत्रियाज, विच डू द वर्क ऑफ मसल्स और फाइट और वॉर। देन देर आर वैश्याज, विच आर गुड ट्रेडर्स। देन देर आर शूद्राज, राइट, विच आर स्लेव्स और हैज टू सर्व ऑल दीज थ्री। हाउएवर देर आर ऑल्सो आउटकास्ट, बिकॉज पॉपुलेशन बढ़ गई है तो कुछ आउटकास्ट जिनको चंडाल बोला गया है ड्यूरिंग द गुप्ता पीरियड। दिस इज कॉल्ड वर्णा सिस्टम। सो सोसाइटी क्या कहती है कि भाई जो जैसे आपके कर्मा, वर्णा सिस्टम इनिशियली ड्यूरिंग ऋग्वैदिक, वट एवर योर कर्मास आर देयर, वट एवर योर एक्शंस आर देयर विल डिसाइड योर स्टेटस। स्टेटस का मतलब होता है दूसरों की नजरों में। स्टेटस इज नेवर अटेंड, इट इज ऑलवेज गिवन। मतलब दूसरों की नजरों में दूसरे देते हैं आपको हाई स्टेटस लो स्टेटस। तो हायर नंबर पे ब्राह्मण, दूसरे नंबर पे क्षत्रिय वैश्य एंड शूद्रास। दिस इज कॉल्ड वर्णा सिस्टम। कौन सा सिस्टम है? वर्ण। वर्ण वर्ड का ओरिजिन आता है, कुछ लोग, देर आर वेरियस थ्योरीज फॉर इट, फॉर वर्णा सिस्टम, बट वन ऑफ द सिस्टम इज वर्णा इज अ मीनिंग फॉर कलर। और हमारे यहाँ पे जब ऋग्वैदिक पीरियड की जो ओरिजिन बताया गया वो आया है आर्यन से, विच आर पीपल ऑफ सेंट्रल एशिया विच आर वेरी फेयर, बॉर्न इंडियंस हियर आर डार्क कलर। तो उन्होंने पहली बार वर्ण वर्ड का यूज करा, वहां से आया वर्ण वर्ड, और उन्होंने इंडियन को सब्सिडरी स्टेटस दिया, अपने आप को ऊपर का स्टेटस दिया। तो नाउ चलो ठीक है, व्हाटएवर द थ्योरीज ऑफ दिस वर्णा वर्ड इज, वर्णा बिकेम द सोसाइटल ऑर्गेनाइजेशन फंक्शन। जैसा कार्य करेगा, कर्म करेगा, वैसा उसका स्टेटस होगा। बट लेटर ऋग्वैदिक पीरियड में, इट बिकेम नॉट द कर्मा बट बर्थ। अगर आप अपर वर्णा सिस्टम में पैदे हुए हो, यानी ब्राह्मण पैदा हुए हो, तो बेटा भी क्या बनेगा? ब्राह्मण, चाहे दिमाग हो या ना हो। ब्राह्मणिज्म बोलते हैं सिस्टम को। क्या बोलते हैं? ब्राह्मणिज्म। सौरभ? यस सर। ब्राह्मणिज्म बोलते हैं सर? ब्राह्मणाइजेशन, ब्राह्मणाइजेशन बोल सकते हो आप, ठीक है, नॉट अ गुड वर्ड, ठीक है, एक्चुअल वर्ड ब्राह्मणाइजेशन ही है, बट ब्राह्मणिज्म बोल सकते हैं। एक्चुअली क्या है कि आप जब न्यूज़पेपर में पढ़ते हो ना, तो वो कहते हैं कि वी आर अगेंस्ट नॉट ब्राह्मण बट ब्राह्मणिज्म, न्यूज़पेपर में वर्ड आता है ये। Brahmanization is a conversion of people into this order of society. ठीक, तो first point clear हुआ। तो आज हुआ क्या फिर later half में? This Varna system became by birth and Gupta period में
there was increase in population in of migrants. बाहर से रूलर आ रहे हैं, अब उनको सोसाइटी में कैसे इंटीग्रेट करोगे? उनको ब्राह्मण बना नहीं सकते तो उनको वैश्य बना दिया, या उनको क्या कहते हैं क्षत्रिय बना दिया. एंड माइंड इट, दिस इज नॉट सेम फॉर एंटायर इंडिया, दिस इज डिफरिंग इन वेरियस पार्ट्स इन वेरियस फॉर्म्स. दिस वर्णा सिस्टम इज प्रिवेलिंग इन वेरियस पार्ट्स में, वेरियस तरीके से इंप्लीमेंट हो रहा है. तो नो पर्टिकुलर ब्राह्मणास का कोई पर्टिकुलर क्राइटेरिया नहीं है कि ये लोग ब्राह्मण कहलाएंगे या ये लोग क्षत्रिय कहलाएंगे. देर आर इंस्टेंसेज वेयर बाय पीपल बिलोंगिंग टू क्षत्रिय क्लैन हैव बिकम, और पीपल बिलोंगिंग टू ब्राह्मण क्लैन हैव बिकम द क्षत्रियाज. ठीक है जी. बट गुप्ता पीरियड में क्या हुआ, सोसाइटी पॉपुलेशन बढ़ गई एंड सोसाइटी बिकेम वेरी डाइवर्स. और यहां से वर्णा सिस्टम किसमें तब्दील हुआ, जाति में. किसमें? जाति. अरे समझ रहे हो, वर्णा एंड जाति सिस्टम. यस सर. नाउ दीज जातीज आर द ओरिजिन पॉइंट ऑफ कास्ट सिस्टम. हम जो वर्ड यूज करते हैं ना कास्ट, व्हाट डू यू मीन बाय कास्ट सिस्टम? कास्ट सिस्टम इज अ हायरार्की और कॉन्सेप्ट ऑफ, एक लेडर है ना भाई, ऊपर हायरार्की में कौन होगा, सेकंड ये लोग ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्या शूद्रा एंड सर्टेन अनटचेबल. सो देर इज अ हायरार्की ऑफ सोसाइटी. तो कास्ट सिस्टम में तब्दील जब हुआ, कास्ट सिस्टम इज अमेलगमेशन ऑफ वर्णा एंड जाति. इट गिव्स स्टेटस, विच स्टेटस एस्क्राइब्ड इन द आईज ऑफ पीपल, नॉट एक्वायर्ड. थर्ड, इट डिफाइंस इकोनॉमिक और ऑक्यूपेशन प्लस इट डिफाइंस द सोशल कस्टम्स ऑफ फूड हैबिट. साथ में खाना नहीं खाएंगे, कोई नीची जात का है तो ऊंची जात वाला खाना खाएगा हमारे साथ, तुम्हें पता है. फिर कपड़े क्लोथ्स, ओह देखो देखो कैसे कपड़े पहन के घूम रहा है नीची जात वाला, हमारे बराबर कैसे कपड़े पहन सकता है ये. देन फूड हैबिट्स क्लोथ्स, देन हाउसिंग. अपर कास्ट वाले लोग एक साथ रहेंगे, नीचे कास्ट वाले लोग गांव के बाहर. अनटचेबल, जब एंट्री लेंगे गांव में तो क्या बजाएंगे, घंटा बजाएंगे. मतलब दे विल क्रिएट अ एक चलते हुए, ताकि पता लग जाए लोग उनके रास्ते से दूर हो जाए, उनको देखने से हमें पाप लगता है. तो सोशल लाइफ, इकोनॉमिक लाइफ, इवन पॉलिटिकल लाइफ, सोसाइटी में इनको पावर नहीं दी जाती, इज डिक्टेटेड बाय दिस कास्ट. अरे समझ रहे हो. एंड दिस कास्ट हैज बर्थ सिस्टम कहां से, वर्णा इन जाति, जो कहां से हुई, ओरिजिन कहां पे है उसका, ऋग वैदिक पीरियड ऑफ वर्णा सिस्टम. बट इन ऋग वैदिक पीरियड वर्णा वॉज बाय ऑक्यूपेशन और बाय कर्मा, बट लेटर ऋग वैदिक पीरियड में इट बिकेम बाय, बट लेटर ऋग वैदिक पीरियड में क्या बन गया ये, बाय बर्थ. बाय बर्थ, वेरी गुड भाई. सो व्हाट वी हैव लर्नड कि हमारी जो कॉन्टिन्यूस कॉन्टिन्यूटी है, कास्ट आज भी जीवित है. कहते हैं जाति नहीं जाती. I hope everyone is able to understand this. Yes, sir. अरे yes or no? अभी तो हमने starting की है. We will take each and every topic in detail. देखो आप लोगों को पहले मेरे पास, देखो I have studied a lot, but for me to make this program simple, relevant to UPSC as well as interesting and informative is very necessary. So I have to use certain words which are not appropriate from the point of view of Indian sociology, but are very appropriate from the point of your understanding. Raghav, Saurav, समझ में आ रहा है भाई? Yes sir. विनय और भूमिका,
भूमिका आर यू एबल टू अंडरस्टैंड? प्रीति सरोज समझ में आ रहा है? यस सर. अच्छे से आ रहा है आपको एकदम? यस. ओके, व्हाट अबाउट अदर? आ रहा है सर. अभिषेक, श्रेया, ओके. नाउ लेट अस मूव ऑन टू दिस अदर एस्पेक्ट ऑफ दिस कास्ट सिस्टम. ठीक है, ऋग्वैदिक पीरियड से अपने को कास्ट मिला. और क्या चीजें हैं जो आज भी कंटिन्यू हो रही है? अरे क्यों नहीं बताते हमारे स्क्रिप्चर्स, आपने पेंटिंग, डांसेस, भरतनाट्यम, कथकली, कथक, दे आर पार्ट ऑफ वेदास, फाइव वेदास, फिफ्थ वेदा इज साम वेद. अरे चार वेदास है ना, ऋग्वेद, अथर्वेद, यजुर्वेद एंड लास्ट वेदा इज साम वेद. तो साम वेदा से ओरिजिन किसका हुआ है? डांसेस का. और म्यूजिक कॉन्टिन्यूइंग फ्रॉम मेनी एजेस. अरे यस और नो? यस सर. मैं आपको, वर्ल्ड में कहीं ऐसा नहीं है, देर इज नथिंग इन द वर्ल्ड विच इज कॉन्टिन्यूइंग फॉर देम फ्रॉम मेनी एजेस. हर सोसाइटी वहां पे इतना बदल चुकी है कि पास्ट में जो चल रहा था वो अभी नहीं चल रहा है वहां पे. सो व्हाट डज इट मीन? इट मीन्स दैट देयर सोसाइटी इज नॉट कॉन्टिन्यूअस, बट इंडियन सोसाइटी इज अ कॉन्टिन्यूइंग सोसाइटी. लॉट ऑफ फीचर्स स्टिल आर ऑफ पास्ट. कौन से हैं वो फीचर्स? पुराने वाले. आज भी क्या कंटिन्यू हो रहे हैं हमारे पास्ट वाले? बाकी सोसाइटीज में ऐसा नहीं है. और देखते हैं, अभी तो स्टार्टिंग है. इसके अलावा देन लुक एट आर मोरल्स. एग्जांपल देता हूं, और वैल्यू सिस्टम. वैल्यू सिस्टम, जैसे वैल्यू का मतलब होता है किस चीज को अहमियत दी जाती है इंडिया में, अहमियत और इंपॉर्टेंस. वैल्यू कहते हैं ना, इस बंदे की वैल्यू कम होगी. नाउ अब आप समझो किस चीज को इंपॉर्टेंस दी जाती है हमारे यहां पे. इफ यू सी टुडे फैमिली, और फैमिली में भी वी शुड रिस्पेक्ट आवर एल्डर्स. आई बिलीव एवरी वन मस्ट बी, आप सभी ने यही सीखा होगा बचपन में, अपने से बड़ों का सम्मान करना है. रिस्पेक्टिंग एल्डर्स, ये कौन सा वैल्यू सिस्टम है? रिस्पेक्ट ओल्ड एज. देन इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज. शादी एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो यूनिवर्सल है इंडिया में. यूनिवर्सल, अगर आप जाते हैं वेस्ट इंडीज की टीम, सुनी आपने? ऐसा बोलते हैं ड्वेन ब्रावो जो है उसकी तीन तीन गर्लफ्रेंड थी और तीनों को पता था, उन सब के साथ उसके बच्चे हैं तीनों गर्लफ्रेंड के साथ, दे हैव किड्स. तो वहां पे मैरिज का कॉन्सेप्ट नहीं है वहां पे, कैरिबियन आइलैंड्स में. सो बट इंडिया में मैरिज है यूनिवर्सल एस्पेक्ट. राघव ने जैसा कहा कि उसका एक ही सपना है, 10th के बाद 12th, 12th के बाद ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन के बाद यूपीएससी, और यूपीएससी के बाद मैरिज. राइट? सो देन आइडिया, हमारे मॉरल्स बचपन से ही, पुराने समय से ही क्या चल रही है? महाभारत बेस्ड वैल्यूज, रामायण. महाभारत क्या बताती है हमें? फैमिली वैल्यूज, सोसाइटल वैल्यूज, कि किसी की जमीन पे कब्जा नहीं करना, उसके लिए जमीन का महत्व बताते हैं हमें कौन? दीज वैल्यूज. रामायण बताती है पुरुषोत्तम, द परफेक्शन ऑफ ए ह्यूमन बीइंग, पुरुषों में उत्तम. राम, तो मॉरल्स
सही और गलत बचपन से ही सब लोग बुराई पर अच्छाई की जीत है ना, रावण का पुतला जलाते हो भाई, जलाओगे इस साल दशहरे पे, विच सिंबलाइजेस हाउ वी आर डिफीटिंग द रॉन्ग डूइंग। आई होप इट मस्ट बी मेकिंग सेंस टू ऑल ऑफ यू, yes or no? Yes sir, all yes, these sir. things are continuing from the past. अरे और बताता हूँ, हमारे फेस्टिवल, हमारा जो ट्रेडिशंस हैं, हमारे ओल्ड ट्रेडिशंस, कौन से ट्रेडिशंस, बर्थ के, बच्चे के पैदा होने के बाद हम लोग कुछ ना कुछ फेस्टिवल या कुछ वो करते हैं, शादी के, डेथ के, दे आर कॉन्टिन्यूइंग फ्रॉम द पास्ट, इवेंट्स ऑफ लाइफ कॉन्टिन्यूइंग, एवरीवन बिलीव्स इन दीज, देन हर कोई ट्रेवल, बोलते ना चार धाम यात्रा, इधर केदारनाथ बद्रीनाथ, व्हाट इज चार धाम, व्हाट इज मीनिंग ऑफ इट, चार धाम इज यात्रा जो विष्णुविज्म और वैष्णविज्म से आई है, शंकराचार्य ने निकाले थे ये, विष्णु और विष्णु वहां होंगे जहां शिव जी होंगे, तो शिव के साथ साथ विष्णु एग्जिस्ट करेगा, तो अगर केदारनाथ है विच इज अ, वहां पे साथ में क्या होगा, केदारनाथ और बद्रीनाथ, देन वेस्टर्न इंडिया में हमारे पास क्या है, क्या है वेस्टर्न इंडिया में जल्दी बताओ, द्वारका, वेरी गुड, द्वारका इज फॉर हुम, कृष्णा जी और विष्णु, एंड द्वारका के साथ कौन मिलता है आपको, द्वारका के साथ साथ कौन है, अरे शिवा का कौन सा प्लेस है, सोमनाथ, वेरी गुड, सोमनाथ, मोहम्मद गजनी ने जिसपे अटैक किया था, तभी तो पाकिस्तान अपनी जो उनकी मिसाइल है उसका नाम है गजनी, जो उनका ICBM है ना, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल गजनी, देन साउथ में रामेश्वरम, और साथ में कौन है रामेश्वरम के, जिसके साथ अटैच करके देखा जाता है, हाँ तिरुपति बालाजी, नो तिरुपति बालाजी नहीं भाई, रामेश्वरम के साथ अगर धाम की यात्रा करने जाते हो तो रामेश्वर के साथ, इट इज अ प्लेस अबॉर्ड फॉर लॉर्ड, कौन से लॉर्ड है रामेश्वरम में, अवतार किसके हैं, अरे रामेश्वर से ही नाम लगा लो ना, विष्णु, तो यहाँ पे भी शिवा का अवतार मिलेगा, साउथ में पुरी अगेन किसके अवतार है, विष्णु, और यहाँ कौन है, बैद्यनाथ, तो इन दोनों, इन धामों की, चार धाम जो है ये हमारे, इनकी यात्रा पूरे वर्ल्ड में, चाहे नॉर्थ इंडियन हो, चाहे साउथ इंडियन हो, वेस्ट इंडियन हो, ईस्ट इंडियन हो, ये सब लोग किसमें बिलीव करते हैं, चार धाम यात्रा, ये किसने दी सेंस ऑफ डायरेक्शन, आज से नहीं है, टाइम इमेमोरियल, एंड दैट इज हाउ इंडिया में, इंडिया इज विच सिविलाइजेशन, अरे क्या वर्ड यूज कर रहा हूं मैं, कॉन्टिन्यूअस, यूनिक है ये हमारा फीचर, अरे सौरभ पता था तुम्हें ये बात, यस सर, चार धाम वाला पता था, चार धाम वाला ही आइडिया था, आप देखो कितने आइडियाज मिल गए आपको क्लास में, तो वी आर सेम और वी आर यूनिक, वी आर यूनिक, वी आर यूनिक एंड वी आर कॉन्टिन्यूइंग थिंग्स फ्रॉम पास्ट, मैरिज एज अ सिस्टम है ना, यस और नो, और इवन वैल्यू सिस्टम में अगर हम देखें तो हमारे यहाँ पे क्या चल रहा है, फैमिली सिस्टम वैल्यूज में चल रहा है भाई सेम, yes sir, yes or no, yes sir, yes, we are sir. having same family system hai na, husband wife hogi ek family system ka proper concept hai ya nahi hai india mein, yes or no, yes sir, yes sir, theek hai ji, yes, ab ye batao, main chahta hu ki main aaj first class mein limited padhau taki aapko main jo sources bataun usko aap acche se study kar sako, I don't want to overburden you with the knowledge in the first class.
Is it fine or should I continue? Abhishek, Preeti Sarot, Shreya, Raghav, Vinay, Bhumika, Saurabh Saraswat. Saurabh? Yes, sir. मतलब थोड़ा ओवरबर्डन तो नहीं लग रहा तुम्हें? ऐसा लग रहा है क्या तुम्हारा टाइम वेस्ट हो रहा है? नो सर. राघव, समझ में आ रहा है? कभी पढ़ा था क्या ये चीजें तुमने? सर पहली बार पढ़ रहे हो? पढ़ा है. पढ़ा है, सभी ने पढ़ा हुआ है, फिर किसके लिए पढ़ा रहे हैं हम? फिर विद फॉर हूम वी आर टीचिंग? हां एज. हां एज अभी मिलेगी, आप जब आंसर राइटिंग करेंगे ना इन टॉपिक्स पे तब मिलेगी एज. इधर श्रेया, तो सुनो, अब हमने ये तो सीख लिया कि हमें इंडियन सोसाइटी में पढ़ना क्या है, हम उसके डिफाइनिंग फीचर्स कर रहे हैं. तो व्हाट इज द, हम समराइज करते हैं पहले आज की क्लास को, फिर हम कुछ नया लर्न करेंगे. अगर मैं कहूं तो इंडिया का सबसे पहला डिफाइनिंग फीचर क्या है, हमारे पास यूनिक फीचर में डाइवर्सिटी है हमारी. सेकेंड डिफाइनिंग फीचर है हमारा continuity of past. ऐसा नहीं है कि we have not had changes. There are lot of things which have changed, but there are lot of things which are continuing of the past. ऐसा नहीं है कि India is diverse. There is a sense of unity. ये करेंगे next class में, अभी नहीं कर रहे, बहुत अच्छा topic है. Then, अब इन सब topics को आप लोग NCERT कौन सी है? There are 4 NCERT. कौन सी 4 एनसीईआरटी है? मैंने ग्रुप पे डाली हुई है सत्या स्पीक पे. कैन यू चेक द ग्रुप सत्या स्पीक? कैन एवरीवन चेक द ग्रुप सत्या स्पीक? यस और नो? यस सर. यस सर. कैन यू ओपन दैट सत्या स्पीक द ग्रुप पेज? क्या आप ओपन करेंगे? सत्य स्पीक इसमें सर्च करो, इंडियन सोसाइटी एनसीईआरटी. कैन यू सर्च इंडियन सोसाइटी एनसीईआरटी? कैन यू सर्च? यस सर. उसको मिली आपको? अब आप लोग इसको सिर्फ और सिर्फ इसमें चारों एनसीईआरटी में से सिलेबस वाइज एनसीईआरटी को निकालो और नेक्स्ट क्लास तक पढ़ के आओ. 4 एनसीईआरटी हैं, जो थ्योरेटिकल एनसीईआरटी है उसको छोड़ देना, रेस्ट ऑफ द 2 एनसीईआरटी. लेट मी ओपन, मैं बता देता हूं आपको. Write one question. Write one question, please. Everyone. Analyze whether diversity is a strength or a cause for conflict in India. Analyze whether diversity is a strength or cause for conflict in India. आप इसमें एनसीईआरटी का यूज कर लेना, इस आंसर को यूज करने के लिए चैप्टर उठा लेना, डाइवर्सिटी वाला चैप्टर. भाई तुम्हारे आंसर बहुत जबरदस्त किए मुझे. सौरभ? यस सर. एनसीईआरटी जरूर पढ़नी है,
सुशोल जी के स्टूडेंट हो लेकिन एनसीईआरटी छोड़ के जाते हो, मुझे पता है। और जब आंसर लिखते हो ना मेंस में इंडियन सोसाइटी का, तो थ्योरेटिकल आंसर ज्यादा होता है, उसमें आइडियाज कम होते हैं, आइडियाज चोरी कर लो एनसीईआरटी के। यस सर। ठीक है भाई, एवरीवन कैन वी कॉल इट अ डे नाउ? इज देयर एनी डाउट व्हिच आई कैन टेक? अदरवाइज वी विल कॉल इट अ डे। शॉर्ट क्लास, स्मार्ट क्लास, दिस इज आवर मोटो। टाइम वेस्ट करना।